कहते हैं जब कोई तुम्हें याद करता है तब हिचकी आती है, लेकिन सच क्या है? हिचकी एक्चुअली एक रिफ्लेक्स एक्शन है, प्योर न्यूरोफिजियोलॉजी। चलो सिंपल तरीके से समझते हैं। सबसे पहले ट्रिगर स्टार्ट होता है स्टमक से। जब हम ज्यादा खा लेते हैं या कार्बोनेटेड ड्रिंक पीते हैं, स्टमक स्ट्रेच होता है। ये स्ट्रेच सिग्नल भेजता है ब्रेन स्टेम तक। सिग्नल जाता है वेगस नर्व, फ्रेनिक नर्व और कुछ सिंपैथेटिक फाइबर्स के थ्रू। इसको बोलते हैं एफरेंट लिम्ब, मतलब सिग्नल गोइंग इन। ब्रेन स्टेम में एक स्मॉल रिफ्लेक्स सेंटर होता है, वहां सिग्नल प्रोसेस होता है, फिर ब्रेन ऑर्डर भेजता है फ्रेनिक नर्व के थ्रू। यह है इफरेंट लिम्ब, मतलब सिग्नल गोइंग आउट। फ्रेनिक नर्व डायफ्राम को सडनली कॉन्ट्रैक्ट कर देता है। डायफ्राम जर्क करता है और उसी मोमेंट ग्लॉटिस क्लोज हो जाता है। एयर अब्रप्टली स्टॉप होती है और साउंड आती है हिक। तो सीक्वेंस सिंपल है, स्टमक स्ट्रेच, नर्व सिग्नल, ब्रेन स्टेम एक्टिवेशन, डायफ्राम कॉन्ट्रैक्शन, ग्लॉटिस क्लोजर। बस एक मिनी रिफ्लेक्स आर्क चल रहा होता है। और इसीलिए परसिस्टेंट हिकअप्स कभी कभी ब्रेन स्टेम या वेगस इरिटेशन का साइन भी हो सकता है।